नगरी काशी में विशिष्ट रेल यात्रा का आयोजन रविदास घाट पर किया गया, जिसमें 23 देशों से आए युवा सम्मिलित हुए। 15 साल पुरानी यह पहला जागृति यात्रा उद्यम के माध्यम से भारत के निर्माण का अनूठा अभियान रहा है। कई देशों के उद्यमियों ने भारत के छोटे शहरों और गांव से होते हुए उद्यमिता को समझने में अद्वितीय अंतर्दृष्टि प्रदान करेगी और विशिष्ट शिक्षक एवं नेटवर्किंग मंच प्रदान भी करेगी। पहले आप अपना परिचय दीजिएगा। हमारा नाम शशांक मणि बा, मेरा नाम शशांक मणि है। मैं देवरिया का रहने वाला हूं और जागृति यात्रा और जागृति उद्यम केंद्र का संस्थापक हूं। कितने सालों से आप जागृति यात्रा चला रहे हैं और क्या उद्देश्य है इस यात्रा का? ये यात्रा 15 साल से चल रही है, निरंतर चल रही है। कोविड के भी 2 साल में हम लोगों ने इसको डिजिटली चलाया था और हमारा उद्देश्य ये है कि हम लोग चाहते हैं कि छोटे गांव, शहर, टियर 2, टियर 3 जिले, जिसमें बनारस भी टियर 2 है, देवरिया टियर 3 है, ऐसे जिलों में हम लोग कैसे उद्यमिता से देश का विकास करें, कैसे एक नए भारत का निर्माण करें जहाँ पर स्वावलंबन से, स्वरोजगार से यहाँ पर रोजगार यहाँ पर आए। पलायन जो पूर्वांचल से हो रहा है वो रुके और पूरे देश में एक ऐसी खुशहाली आए जहाँ पर ऊर्जा वहीं की वहीं रहे। विभिन्न देशों से यहाँ पे पर्यटक आए हैं, बुलाया गया है, तो इनको क्या मैसेज दिया जाएगा यहाँ से और क्या क्या दिखलाया जाएगा इन लोगों को, किससे रूबरू कराया? देखिए, इस बार हम लोगों ने अपनी यात्रा G20 के साथ करी है, स्टार्टअप 20 के साथ, और करीब 20 देशों से यहाँ पर लोग आए हैं। हम लोग का ये इनके लिए संदेश ये है कि भारत एक ऐसा देश है जो उद्यमिता की राजधानी है और जहाँ तक सांस्कृतिक भारत की राजधानी वो बनारस है। तो यहाँ पर आके हम लोग बनारस में कल्चर और एंटरप्रेन्योरशिप, कैसे संस्कृति और उद्यमिता को साथ जोड़ें, इसका पाठ पढ़ाया जा रहा है। इसमें ऐसी बात नहीं कि हम ही कर रहे हैं, अन्य देशों से भी हम सीख रहे हैं, लेकिन G20 का जो मकसद है, आदरणीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में जो दिल्ली डिक्लेरेशन की बात हमने पूरे देश में ले आके करी है, वही यहाँ पर कर रहे हैं। First you tell your introduction, your name and country name. After that my question, what's your opinion for this journey? Okay? Yes. And we go one by one? Yes. First you tell what's your name. Hi, I'm Marina and I'm from Romania, from Bucharest. And what's your opinion for this G20 entrepreneur journey? It's one of the most incredible experience I've ever been through. I think that Jagriti Yatra has a beautiful way to take you out of the comfort zone while creating a very safe space around you. Because I found here a lot of welcoming people. I made 500 friends from all over the world, but mostly from India, and I'm very grateful for it. Thank you. मेरा नाम सौम्या शर्मा है, मैं मुंबई से आई हूँ। कमलेश जी, इस यात्रा के बारे में आप क्या कहना चाहेंगी और बनारस को विशेष रूप से आप किस तरह ले रही हैं? यात्रा तो बहुत ही खूबसूरत रही है। हम पूरे ना कि पूरे भारत से बट पूरे विश्व से हम साथ में इस यात्रा में चले हैं और हम उद्योगिता के बारे में सीखने निकले हैं। बनारस के लिए हम कल्चरल इमर्शन के लिए आए थे कि हमारा जो ऐतिहासिक एक हम सीखने की भारत के जो रूट्स हैं, जो जड़ें हैं, वो यहाँ पर है, तो समझने के लिए आए थे। तो वही समझने के लिए हम निकले हैं और बनारस में हम अपने कल्चरल रूट्स ढूंढने आए हैं। क्या क्या घूमी है बनारस में? बनारस में हम पहले BHU गए थे, वहाँ हमारा लेक्चर्स हुए थे, हमारे सेशंस हुए थे। फिर हम काशी विश्वनाथ मंदिर गए, वहाँ पे भी हमें बड़ा अच्छा लगा और हम यहाँ घाट पर आए हैं अब। Your name and country name. My name is Odessa Primus and I come from the Czech Republic. What's your opinion this entrepreneur Jagriti Yatra? It's very incredible. So it's very diverse, and I think the integration between the G20 delegates and the Indians is really interesting. I think it works on so many levels in terms of sharing different knowledge and skills, and we learn a lot from the Indian culture as well, because we come from a completely different sort of environment, and here I think we're able to incorporate how people live and work and think here into ideas that we might have and skills that we might share. Thank you. Thank you. Your good name, please? Yes. Hi, I'm Nicoleta and I'm from Romania, same as my friend Marina. I came here because of her. And my opinion until now about this journey is, I don't know, it's getting better by day. So I met a lot of incredible people. The Indian people are so welcoming. Everyone takes care of us. If we need something, it comes immediately. I have a bit, a struggle with the Indian food, but I start to loving it each day more. But I love the sweets.
and also a lot of people are so smart. So I'm amazed by the ideas that are here, and And how do the you potential. like Varanasi, Kashi? This is the oldest city in the world, live city. It has something special. It is special. I don't know. I think it's a sacred place maybe. I don't know much about this place, but I'm amazed about the river, the people, the diverse people. I don't know. I think I'm starting to love in it. So maybe I'm gonna move here at some point. Okay, thank you. सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।